नमस्कार दोस्तों, मैं सूरज आप लोगों के बीच आज एक नया वीडियो लेके आया हूं। दोस्तों, आज अपने वीडियो में बताने वाला हूं रेलवे के जेई की पोस्ट पर आज नया फार्म आया है और काफ़ी बड़े पोस्ट पर फार्म आया है। टोटल आपको मैं बता दे रहा हूं, रेलवे के जो जेई का फॉर्म आया उसमें टोटल 13,487 87 मतलब 87 पोस्ट पे टोटल फॉर्म आए हैं, जिसमें आपको आज उसके बारे में हम पूरी जानकारी इस वीडियो में अपने देने वाले हैं। तो चलते हैं सीधा आपको बताते हैं मतलब उस वैकेंसी के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर दोस्तों आप हमारे चैनल के साथ बने नहीं हुए तो सब्सक्राइब करके हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और बेल आइकन बताना ना भूलिएगा, जिससे आने वाली सभी सरकारी नौकरियों के फार्म के बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे। अगर आप हमारे चैनल के साथ बने हुए हैं तो सरकारी नौकरियों के सभी के फार्म के बारे में हम आपको सूचना देते रहेंगे। चलिए चलते हैं सीधा वैकेंसी की तरफ। देखिए, पोस्ट नेम ऑफ पोस्ट है आपका रेलवे रेलवे आरआरबी जेई ऑनलाइन फॉर्म 2019 करके है। देखिए आपका ये यही फॉर्म के बारे में जो 16 दिसंबर 2018 को नेट पर अपलोड हुआ था 5:51 पर। लेकिन इसका जो ऑनलाइन हो रहा है वो 2 तारीख से आपका स्टार्ट है। 2 जनवरी 2019 से आपका ऑनलाइन होना स्टार्ट हो गया है। तो आज से आप इसे ऑनलाइन कर सकते हैं इस फार्म को। देखिए, रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड आरआरबी वेरिएशन पोस्ट ऑनलाइन एप्लीकेशन रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड करके जो आया है, जूनियर इंजीनियर रिक्वायरमेंट 2019 का पोस्ट है। तो आप इस पे अगर इस पे क्या क्या कैसे है पूरी जानकारी हम देते हैं आपको। चलिए सीधा नीचे आपको ले चलते हैं, बताते हैं। देखिए क्या क्या है पूरी इसके इसमें देखिए इसका कुछ इंपॉर्टेंट डेट जो है उसके बारे में मैं आपको बताते हैं। इंपॉर्टेंट डेट देखिए, अप्लाई फॉर्म का जो अप्लाई है वो 2 जनवरी 2019 से स्टार्ट हो गया है। तो आप इसे 2 जनवरी दो से फॉर्म को अप्लाई आज से कर सकते हैं। और लास्ट डेट जो देखिए इसका 31 जनवरी 2019 को है। मतलब आप 31 जनवरी से मतलब 2 से लेके 31 के बीच में आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आगे देखिए, इसका जो फीस है 4 फरवरी 2019 तक भर सकते हैं। और ऑनलाइन फीस पेमेंट जो है 5 जनवरी 2000 5 फरवरी तक भर सकते हैं 2019 तक। और लास्ट डेट फॉर्म कंप्लीट का देखिए, 7 फरवरी 2019 के अंदर आपको फॉर्म को कंप्लीट कर लेना है। और इसका सबसे इम्पोर्टेंट जो है एग्ज़ाम डेट, देखिए एग्ज़ाम डेट पूरा एकदम फिक्स है, इसमें कोई एक्सेशन नहीं है। तो आपका जो एग्ज़ाम है वो आपका अप्रैल मई 2019 को होगा। तो मतलब आपका 20 मार्च से आपका एडमिट कार्ड जारी हो जाएगा। और आप इस फार्म को अभी मतलब आज से स्टार्ट भरना स्टार्ट कर सकते हैं। 31 जनवरी तक आप इस फार्म को भर सकते हैं, मतलब इस रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। और फीस जो है आपका 4-5 को है। और आप फॉर्म कंप्लीट जो होगा आपको 7 के अंदर करा सकते हैं। तो आपका एग्ज़ाम जो है अप्रैल मई 2019 को होगा, मतलब 1 महीना होगा ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा। तो अप्रैल से स्टार्ट होगा, मई के बीच में होगा। जो इसका डेट आएगा क्लियर डेट तो हम आपको बता देंगे कब तक होगा। चलते हैं नीचे देखते हैं आगे क्या है। तो देखिए आगे फीस के बारे में थोड़ा सा हम आपको पूरी जानकारी दे दें। जो अप्लाई फीस है, देखिए जनरल कैटेगरी और ओबीसी के लिए सेम फीस है 500 रुपया। और एसटी और एससी का जो है देखिए 250 रुपया है, 250 रुपया। ऑल कैटेगरी फीमेल्स मतलब पूरी महिलाओं के लिए चाहे जिस कैटेगरी की हो उनको उनका भी 250 रुपया फीस लगेगा। तो इसे आप पे किसी भी के माध्यम से नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, किसी ऑनलाइन पे से किसी से आप इस फीस को पे कर सकते हैं। तो चलते हैं आपको आगे बताते हैं। देखिए, और पूरे पोस्ट के बारे में देखिए, आपका जो पूरा पोस्ट है देखिए वैकेंसी टोटल पोस्ट 13,487 पोस्ट है टोटल आपके इस वैकेंसी में। और इसमें एज जो है आपकी 18 से 33 साल है, मतलब 18 साल से न्यूनतम एज है। और अधिकतम जो है वो आपका 33 साल है। तो अधिकतम आप 33 साल तक इसको फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो आपका जो एज लिमिट है 1/1/2019 से आपका एज मान्य होगा। मतलब 1/1/2019 से 18 से 33 के बीच में आपका होना चाहिए।
तो चलिए कुछ टोटल पोस्ट नेम देख लेते हैं, और टोटल पोस्ट कितना है, और उसमें क्या एलिजिबिलिटी मांगा है, मतलब आपका क्या क्वालिफिकेशन मांगा है, उसके बारे में हम आपको बताते हैं। देखिए पहला पोस्ट आपका जो है जूनियर इंजीनियर का है, जूनियर इंजीनियर का है, जिसमें 12,844 टोटल पोस्ट हैं जूनियर इंजीनियर में। और देखिए जूनियर इंजीनियर आईटी करके एक जो आपका पोस्ट है, उसमें टोटल आपके 29 पोस्ट हैं। और डिपो सामग्री अधीक्षक का एक पोस्ट है आपका, देखिए उसमें नहीं, हाँ, तो उसमें 227 पोस्ट टोटल हैं आपके। और एक रासायनिक और आधुनिक सहायक करके आपका है, जो ये देखिए नीचे वाला पोस्ट चौथा जो है, आधुनिक और रसायन धातुक्रम रसा सहायक का है, उसका जो है 387 पोस्ट हैं। तो आपको हम बताते हैं, देखिए डिग्री जो है आपका डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग इन ऑफ रिक्वायरमेंट बोर्ड इन इंडिया, आप डिप्लोमा आपके पास इंजीनियर का होना चाहिए किसी भी बोर्ड से। और इससे ज़्यादा संबंधित जानकारी के लिए हर पोस्ट के लिए आप इसे नोटिफिकेशन पे देख सकते हैं खोल के। तो चलिए चलते हैं आगे, देखते हैं आगे क्या है आपका। तो अगला देखिए, तो जो है आपका उसके बारे में थोड़ा सा हम बताते हैं आपको। देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड के से जो विज्ञप्ति जारी हुई है, उसके बारे में थोड़ी देखिए। स्किन देखिए, संकेतक दिए गए रिक्तियों पर सूचना केंद्रित रोजगार सूचना करके जो है आपका जो आपका पोस्ट है, देखिए जेई और JEIT DMS और CMS की भर्ती है टोटल 2018 करके। और देखिए उसमें जो आपके पोस्ट हैं, तो मैंने उसके बारे में अभी भी आपसे चर्चा किए थे। तो टोटल जो देखिए आपके पोस्ट इसमें जो दिया गया है ये रहा, जिसके बारे में अभी अभी मैंने आपको ऊपर बताया था, वही पोस्ट हैं टोटल के टोटल। टोटल पोस्ट 13,887 पोस्ट है। तो और तो ये पूरी वैकेंसी आज से ऑफ ऑनलाइन आप स्टार्ट फॉर्म स्टार्ट हो गया है। आप इसकी पूरे मतलब और इससे संबंधित जानकारी के लिए आप हमारे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।